अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, आज हम आपको बताएंगे कि हमने अपनी मशीन के साथ ऑटो सोल्डर लगा दिया है। ये आप देख सकते हैं कि इसके साथ हमने एक बटन लगा दिया है, पीछे मशीन लगा दिया है, मोटर लगा दी, साथ हमने सोल्डर वायर जो है अटैच कर दिया। जैसे ही हम इस बटन को प्रेस करेंगे फ्रेंड, सोल्डर वायर आगे आएगी, हम बिट को नीचे लेके जाएंगे और हमारा जो है टांका लग जाएगा। तो ये देखें, हमने इसके साथ ये टांके लगा के रखे हैं। ये आप देखें कैसा ज़बरदस्त किस्म का रिजल्ट है। ठीक, तो फ्रेंड हमें ऑटो सोल्डर लगाने का फ़ायदा क्या है? हमें फ़ायदा ये हो रहा है फ्रेंड कि हमें ना पहले तार ऐसे पकड़ के रखना पड़ती थी, कनेक्टर को भी पकड़ना पड़ता था, तार भी रखना पड़ती थी, तो वो हो नहीं पाता था। तो अभी हमें इसका ये फ़ायदा होगा फ्रेंड कि हम ना बड़ी इजीली इसके साथ वर्किंग कर लेंगे। ठीक है, तार हमें जो है ना तार नहीं रखना पड़ेगी, तार पीछे से ऑटो आएगी, हम सिर्फ तार को पकड़ेंगे और कनेक्टर को पकड़ेंगे बस। और जो तीसरा काम जो हमें करना पड़ता था, अब वो ऑटो आएगा। ठीक, और दोस्त ये भी सोच रहे होंगे कि जी हमने अब ऑटो सोल्डर कर दिया है तो हो सकता है हमारी मशीन और महंगी होगी। तो नहीं फ्रेंड, ऐसा कोई मामला नहीं है, मशीन का रेट वही सेम है। ठीक है, हमने इसके साथ ऑटो सोल्डर भी लगा दिया है, पर लेकिन मशीन का रेट सेम है। ठीक है, मेहनत तो हमारी बढ़ गई है, पर लेकिन फ्रेंड रेट हमारा सेम ही है। ठीक है, और अल्हम्दुलिल्लाह आप दोस्तों का बड़ा अच्छा रिस्पॉन्स मिल रहा है। आप लोग बड़े ज़बरदस्त किस्म से हमें ऑर्डर दे रहे हैं। ठीक है, अब तो ये मामला चल रहे हैं कि हमारे पास इतना टाइम नहीं कि हम ना डेली वीडियो बना के अपलोड करें, पर लेकिन जब टाइम मिलता है इंशाल्लाह कोशिश करते हैं कि आपके साथ जो है ना वीडियो बना के अपलोड करते रहें। जी तो फ्रेंड्स, स्टिपिंग जो है इसको आप अच्छे तरीके से किया करें। स्टिपिंग जो है ना बड़ी ज़रूरी होती है, अच्छी होती है, यानी कि अगर आप स्टिपिंग अच्छी करेंगे तो आपका टांका जो है ना बहुत ज़बरदस्त लगेगा। कोशिश किया करें आगे से सारे जो है ये बिल्कुल स्ट्रेट रहें। ठीक है, ऊपर नीचे ना हो। अगर ऊपर नीचे होंगे तो वो फिर जो है ना टांका लगाने में थोड़ा सा मसला आता है। तो ये देखें, इसके लिए हमने ये तार रखी है, इसके ऊपर ना हमने पेस्ट लगाया, कुछ नहीं लगाया, माइक्रो को हम टांका लगा के आपको दिखा रहे हैं। ये हम बटन दबाया, ये देखिए हमारा ऑटो सोल्डर जो है ये बाहर आ गया। ठीक है, ऑटो सोल्डर बाहर आता ही हमने ये बिट को नीचे लेके जाना है। ठीक है फ्रेंड, जैसे ही हम बिट को नीचे लेके जाएंगे हमारा टांका जो है लग के रेडी हो जाएगा। ये आप देखें, ये हमारा टांका जो है लग के रेडी हो गया है। ठीक है फ्रेंड, तो इसी तरह ये जो टांके हैं ज़बरदस्त किस्म के लगते रहते हैं। ठीक है, ऑटो सोल्डर की मदद से आप ये देखिए टांके भी हमारे मजबूत हैं, कोई ऐसा मसला नहीं है टांकों के अंदर। ठीक है, तो मैं आपको एक टांका और लगा के दिखाता हूँ, माइक्रो को ही दिखाऊंगा। ठीक है, बाकी डाइयाँ भी लगा के दिखा सकता हूँ, पर लेकिन ना वीडियो लेंथी हो जाएगी, तो आप लोग पूरी वीडियो देखते नहीं है, तो इस वजह से ना तो इतनी लंबी वीडियो बनाने का फ़ायदा कोई नहीं है। तो ये देखें, मैं आपको एक और जो है ना कनेक्टर रख के इसको टांका लगा के दिखा रहा हूँ। ये ले, ये हमने बटन प्रेस किया, ऑटो सोल्डर बाहर आ गया। अब हम इसके साथ ऐसे जैसे ही हम इसको नीचे रखेंगे तो ये देखें टांका कैसा ज़बरदस्त किस्म का टांका लगा है। ये आप देखें कैसा ज़बरदस्त किस्म का टांका लगा, हमारी मेहनत कितनी कम हो गई है। ठीक है, और उसी प्राइस के ऊपर आपको मशीन मिल रही है जिस प्राइस के ऊपर पहले थी। ठीक है, और अब आप देख रहे हैं मशीन को हमने कितना अच्छा कर दिया है। पहले हमारी मशीन जो थी वो शॉर्ट थी, यानी कि यहाँ से बारीक होती थी। अब हमें इसके साथ डबल चैनल लगा दिया, ऑटो सोल्डर लगा दिया है। ठीक है, बिट जो है वो चाइनीज लगा दिया है, पर रेट वही है फ्रेंड, रेट पुराने वाला ही है। ठीक है, रेट पुराना ही है, जिस रेट पे पहले सेल कर रहे थे वही रेट है। ठीक है, और ये आप देखें टांके आप चेक करें कैसे ज़बरदस्त है। तो फ्रेंड उम्मीद है कि आपको इंशाल्लाह समझ आ गई होगी कि ऑटो सोल्डर कैसे वर्किंग करता है और इसका हमें क्या फ़ायदा है। इंशाल्लाह नेक्स्ट वीडियो में अच्छे से टॉपिक के साथ हाजिर होंगे। अल्लाह हाफिज़।